तो भाई एक महंगा साउंड बार ढूंढ रहे हो तो भाई बिल्कुल सही वीडियो पे आए हो। तो ये है सैमसंग B550, ये है पॉल्क ऑडियो सिग्ना S2। इसका प्राइस है 20,000, कभी कभी सेल में सस्ता हो जाता है। और ये है अपना सैमसंग B550 जो कि एक काफी पॉपुलर मॉडल है। तो लुक्स आप देख सकते हैं आपके सामने है, तो आप मेरे को बता सकते हो आपको इसमें लुक्स किसकी अच्छी लग रही है, तो आप मेरे को अपना जेन्युइन रिएक्शन बता सकते हो। भाई एक बार आप अपने लुक्स देख सकते हैं अपने साउंड बार्स की। तो सबसे पहले आपको दिखाऊंगा सैमसंग का B550। सामने मेटल ग्रिल है, ऊपर प्लास्टिक है और इसमें 4 ड्राइवर्स हैं। एंड यहाँ पर आपका ये सबवूफर है और ये फ्रंट फायरिंग सबवूफर है। साइज की बात करेंगे अभी। और ये है अपना महंगी बातचीत। अपने एक भाई हैं जो VFM, वो कह रहे थे कि काफी स्लिम है। हाँ भाई स्लिम तो है, अगर कंपेयर करें इन दोनों को इस तरह रख के काफी स्लिम साउंड बार है। 19-20 का फर्क है, तो देख सकते हैं। तो इस तरह कुछ बढ़िया लग रहा है दिखने में। तो कनेक्टिविटी की बात करी जाए तो आप देख सकते हैं HDMI TV ARC इन, ठीक है, आउट और इन दोनों मिलता है इसमें। USB आप इसको मतलब सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए, ये ऑप्टिकल पोर्ट। और बात करी जाए अपने पॉल्क ऑडियो वाले की, इसमें मिलता है आपको ऑप्टिकल, अरे यार लाइट कम पड़ गई, ऑन करते हैं फ्लैश लाइट, ऑप्टिकल ऑक्स HDMI ARC। तो ये आपको इसमें कनेक्टिविटी में अपना सैमसंग आ गया। तो अब जो मेन बात है, क्लैरिटी किसकी खतरनाक है, ये तो अब हमें पता लगेगा जब हम गाने बजाएंगे। तो ज्यादा गाने ना बजाते हुए ना हम बजाएंगे मेन गाने जो अभी नए नए डाउनलोड करे हैं मैंने, तो उसमें से टेस्ट करेंगे। और काफी लोग आप मेरे को बोलते हो हिंदी सॉन्ग पंजाबी सॉन्ग पूरा बजा के दिखाओ। उसके लिए तो भाई आपको मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि इंस्टाग्राम पे कॉपीराइट नहीं आता और यहाँ पे कॉपीराइट आता है। और आपको पता ही है भाई, कॉपीराइट आ गया तो कमाएंगे क्या खाएंगे क्या, तो समझते हो ना। चलो वीडियो को लाइक कर दो जल्दी। तो भाई सबसे पहले हम अपना गाने बजाएंगे पॉल्क ऑडियो में, आपको दिखाता हूँ मैं। काफी लोग मेरे को कह रहे थे कि तूने मतलब खरीदा नहीं है, तेरे को रिव्यू के लिए भेजा, तो देख लो भाई ये रहा। तो जो हेटर्स हैं अपना मुंह बंद रखें, जिसको जलना जले, लेकिन फ्लो बीट्स का ये प्रोडक्ट बहुत जबरदस्त है। तो मूव करते हैं वापस अपने पॉल्क ऑडियो महंगी बातचीत पे, स्टार्ट करते हैं इसका साउंड टेस्ट। क्या मुरुगन भाई वणक्कम बोलता है? हाँ मैं सिंडिकेट मेंबर पुष्पा बोल रहा है। हाँ क्या ये टाइम अपने को शीनू भाई को माल नहीं बेचने का है ना? डायरेक्ट माल खरीदेगा क्या? ठीक है ना?
मैं सिंडिकेट मेंबर पुष्पा बोल रहा है? हाँ क्या ये टाइम अपने को सीनू भाई को माल नहीं बेचने का है ना? डायरेक्ट माल खरीदेगा क्या? ठीक है ना? तो दोस्तों साउंड टेस्ट कंप्लीट हो चुका है और आपके साथ मैं अपना ओपिनियन शेयर करने वाला हूँ। तो पहले बुराई से शुरू करते हैं भाई, ठीक है? जो मेन बकवास पॉइंट है वो मैं आपको बता देता हूँ, फिर अच्छाई तो बहुत है मेरे पास। तो सबसे पहले बकवास पॉइंट मेरे को लगा इसकी डिस्प्ले यार, इसमें तुम कहोगे इसमें डिस्प्ले नहीं है, भाई यही बुरा पॉइंट है, इसमें डिस्प्ले है ही नहीं। सैमसंग में बात करी जाए अगर, क्या कमी है मेरे को? कमी इसमें भी यार, इसमें तो मैं चाह के भी नहीं ढूंढ पा रहा कमी क्या है क्या नहीं है, ठीक है? इसमें कुछ भी कमी नहीं है, ज़बरदस्त साउंड बार है यार। अब अच्छाइयों की बात करते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हमने पॉल ऑडियो से। ये जो हमारा साउंड बार है इसमें क्लैरिटी तो भर भर के है। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई सैमसंग में नहीं है, सैमसंग से भाई इतना फ़र्क होगा, 19-20 का फ़र्क है, जो कि आप नोटिस नहीं कर पाओगे। बहुत ही साइड बाय साइड सुनोगे तब आपको जाके पता लगे। तो क्लैरिटी में वैसे इसको 1 पॉइंट देना चाहूँगा एक्स्ट्रा, बट ओवरऑल जो साउंड बार है वो मेरे को पसंद आया। E550 बेस आपको ज़्यादा मिलेगी, लाउडनेस ज़्यादा है, और रिमोट कंट्रोल, ठीक है? रिमोट में इसके ज़्यादा अच्छे कंट्रोल्स हैं। आपको यहाँ पे डिस्प्ले मिल जाएगी, जो कि मेरे को लगता है हर साउंड बार में होनी ज़रूरी है। और इसकी जो पीछे आउटपुट है, केबल आउटपुट, मतलब केबल के लिए इसमें एक एक्स्ट्रा HDMI पोर्ट मिलता है, जिसमें आप अपने फायर स्टिक वगैरह कुछ इस तरह करके लगा सकते हैं। तो इस तरह से भी आपको मिल जाएगा। तो ओवरऑल देखा जाए तो सैमसंग वाला ही विनर है। दोनों की प्राइस ऑलमोस्ट सेम रहती है। ये अभी 17,000 का है, ये 19,990 कुछ का है। फिर भी अगर मैं रिकमेंड करूँगा तो सैमसंग B550, ठीक है? आप मेरे को कमेंट में बताना कि साउंड किसकी अच्छी लगी, और आप मेरे को कमेंट में ये बताना बेस किसकी अच्छी लगी। अगर मैं अपने आप से पूछूं बेस किसकी अच्छी है, तो भाई सैमसंग वाले की। तो दोस्तों यही थी वीडियो, तो मिलते हैं भाई नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक के लिए अपना ध्यान रखना, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो भाई जल्दी।